चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं क्लास 10th का चैप्टर 3 लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स, है ना। लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो होता है x प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू 0। ठीक है, अब इसको लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स क्यों बोलते हैं? इसमें दो वेरिएबल्स आ रहे हैं, एक तो आ रहा है x और एक तो आ रहा है y, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? टू वेरिएबल्स इक्वेशन। हाँ, इक्वेशन ऑफ टू वेरिएबल्स। और लीनियर क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसकी जो मैक्सिमम डिग्री जो होती है वो क्या होती है? 1 होती है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स। ठीक है, ये उसका स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया ax प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू 0। ठीक है, ये स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया। अब इसमें देखते हैं अपन कि आपको ये देखो, ये एक और चीज समझना है कि जो लीनियर इक्वेशन होती है ax प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू 0, ये एक ग्राफ पेपर पे एक स्ट्रेट लाइन को शो करती है, इसलिए उसको क्या बोलते हैं? लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स। आप देखते हैं अगर आपके पास में दो लीनियर इक्वेशन दी हो a1x प्लस b1y प्लस c1 इक्वल टू 0, और दूसरी लीनियर इक्वेशन दी है a2x प्लस b2y प्लस c2 इक्वल टू 0। ठीक है, हम इस दोनों लीनियर इक्वेशन को जब सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने की बहुत सी मेथड होती है। एक मेथड होती है ग्राफिकली मेथड, और दूसरी मेथड होती है एल्जेब्रिकली। ठीक है, अब जो ग्राफिकली मेथड तो एक ही होती है, जो एल्जेब्रिकली मेथड होती है वो 3 होती है। पहली होती है एलिमिनेशन, मेथड। दूसरी होती है, सेकंड मेथड होती है सब्स्टिट्यूशन। तीसरी होती है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। ठीक है, पहली होती है जो अलजेब्रिकली मेथड होती है, वो 3 टाइप की होती है, 3 मेथड होती है। एक होती है एलिमिनेशन मेथड, दूसरी होती है सब्स्टिट्यूशन मेथड, और तीसरी होती है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। ठीक है, अब हम जो x और y की जो वैल्यू फाइंड करते हैं, अलजेब्रिक के जो लीनियर इक्वेशन होती है उसको जब सॉल्व करते हैं तो हमें x और y की वैल्यू फाइंड होती है। तो हम सबसे पहले जो ग्राफिकली मेथड का यूज कर सकते हैं, उसके लिए अलजेब्रिकली मेथड में से तीनों मेथड का यूज करते हैं, लेकिन एग्जाम में कुछ एक मेथड से सॉल्व करने को आएगा। जिस मेथड से सॉल्व करने को आएगा आप उस मेथड से उसको सॉल्व करेंगे। अदरवाइज अगर कोई सीधे डायरेक्ट आ गया कि सॉल्व दिस इक्वेशन, तब आपको कोई सी भी मेथड का यूज करके इसको सॉल्व करेंगे। तो हम इस लेसन में इन सभी मेथड के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए अब देखते हैं। अगर ये आपको दो लीनियर इक्वेशन दी है b1y प्लस c1 इक्वल टू 0, दूसरी दी है a2x प्लस b2y प्लस c2 इक्वल टू 0, ये दो आपको लीनियर इक्वेशन दी है, तो उन दो लीनियर इक्वेशन के 3 सॉल्यूशंस होते हैं। कितने? 3 सॉल्यूशंस होते हैं। अब वो 3 सॉल्यूशंस कौन कौन से होंगे? पहला होगा जिसको बोलते हैं यूनिक सॉल्यूशन। अब ये जो यूनिक सॉल्यूशन होता है उसका जो फॉर्मेट होता है, सिंटैक्स होता है, वो होता है a1 अपॉन a2 इज नॉट इक्वल टू b1 अपॉन b2। मतलब a1 अपॉन a2 का रेशियो और b1 अपॉन b2 का रेशियो इक्वल नहीं होना चाहिए। अगर इक्वल नहीं आता है तो वो जो सॉल्यूशन होगा वो यूनिक सॉल्यूशन होगा। दूसरा देखते हैं नो सॉल्यूशन।
नो सॉल्यूशन में क्या होता है कि A1/A2 इज इक्वल B1/B2 बट नॉट इक्वल टू C1/C2। A1/A2 और B1/B2 इक्वल होते हैं बट C1/C2 इक्वल नहीं होता है। तीसरा होता है इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशन। इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशंस में का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो होता है A1/A2 इक्वल B1/B2 इक्वल C1/C2। तीनों इक्वल होते हैं। अगर ऐसी कंडीशन आती है तो वो क्या होगा, इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशन, मतलब जो x और y की जो वैल्यूज आएगी वो इन्फिनिटीज आएगी। यूनिक सॉल्यूशन में ओनली 1 आएगी और नो सॉल्यूशन में कोई भी सॉल्यूशन इसका नहीं आएगा। तो देखिए जो यूनिक सॉल्यूशन में क्या होता है, सपोज हम इसको एक ग्राफ पेपर में बनाए हैं, ये ग्राफ पेपर है, ये दो लाइनें हैं, दो लीनियर इक्वेशन है, तो दो लीनियर इक्वेशन है, सपोज ये पहली इक्वेशन हो गई, ये दूसरी हो गई, इनका जो सॉल्यूशन मिलेगा ओनली 1 सॉल्यूशन मिलेगा, तो इसलिए उसको बोलते हैं यूनिक सॉल्यूशन। और यूनिक सॉल्यूशंस में जो इक्वेशन जो होती है, लीनियर इक्वेशन जो होती है, और यूनिक सॉल्यूशन में जो लाइन होती है वो कैसी होती है, इंटरसेक्टिंग होती है। हाँ, यूनिक सॉल्यूशन में लाइन कैसी होती है, इंटरसेक्टिंग होती है। ये भी एग्जाम में पूछते हैं कि यूनिक सॉल्यूशंस में जो लाइंस होती है वो क्या होती है, इंटरसेक्टिंग होती है। दूसरा देखते हैं नो सॉल्यूशंस। नो सॉल्यूशंस में क्या होता है कि अगर हम ग्राफ पेपर में इसको शो करें तो ये फर्स्ट लाइन गई है और ये सेकंड लाइन, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल होती है। तो यूनिक सॉल्यूशंस में और नो सॉल्यूशंस में लाइन कैसी होती है, समांतर होती है, पैरेलल होती है। अब इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशन, क्योंकि इसमें जब पैरेलल होगी तो एक भी आपको सॉल्यूशंस नहीं मिलेंगे, एक्स और वाई की वैल्यू नहीं मिलेगी, इसलिए इसको बोला जाता है नो सॉल्यूशन। थर्ड होती है इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशंस। इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशन में जो ग्राफ पेपर पे जो लाइन होती है वो कोइंसिडेंट होती है, एक लाइन गई उसी के ऊपर से क्या हो गई, दूसरी लाइन चली जाती है। तो इस सॉल्यूशंस को क्या बोलते हैं अपन, इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशंस। इसमें बहुत सारे आपको पॉइंट मिलेंगे एक्स और वाई। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अपन सब्स्टिट्यूशन मेथड से कैसे अपन क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक क्वेश्चन लिया जिसमें दो लीनियर इक्वेशन दी है, x + y = 14 और x - y = 4, ये दिया है। तो मैं सबसे पहले इन दोनों को एक एक नंबर दे देता हूँ, इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन सेकेंड। अब सब्स्टिट्यूशन मेथड में आपको क्या करना है, सब्स्टिट्यूशन मेथड में आपको कोई भी लीनियर इक्वेशन से, या तो फर्स्ट से या तो सेकेंड से, या तो x की वैल्यू या फिर y की वैल्यू निकालनी है। कोई भी एक वैल्यू, या तो x निकाल लो या y, जो इजीली निकल जाए, और वो निकालने के बाद आपको सेकेंड इक्वेशन में पुट कर देना। सब्स्टिट्यूशन करना है, मतलब हम दो वेरिएबल्स में से एक वेरिएबल्स का सब्स्टिट्यूशन कर देंगे। कैसे, देखिए, नाउ फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट लिया अपन ने, x + y = 14 लिया, यहां से हम x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो क्या आ गया, 14 - y। ये इक्वेशन दे दी हमने थर्ड। अब क्या करेंगे, मैंने आपको क्या बताया था, फर्स्ट से वैल्यू निकालना है और सेकंड में पुट करना है। तो यहां पे अपन कर देंगे पुटिंग अ वैल्यू ऑफ x इन इक्वेशन सेकंड में पुट कर देंगे। तो यहाँ पे क्या आ गया, x के प्लेस पे अपन क्या लिखेंगे, 14 - y का y और = 4। अब क्या करेंगे, हम ट्रांसफर कर देंगे, वेरिएबल्स को एक तरफ लिखेंगे और कांस्टेंट को दूसरी तरफ लेके चले जाएंगे। तो यहाँ देखो -y ये क्या हो गया, -2y = 4, ये प्लस का था, ट्रांसफर करा, 14 हो गया। और ये -2y = ये कितना हो गया, -10। माइनस से माइनस क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। यहाँ जो y की वैल्यू आएगी, उस y की वैल्यू क्या आ गई, 10/2। अब इसको कैंसिल करेंगे, 2 × 1 = 2, 2 × 5 = 10, तो y = कितना हो गया, 5। ये वैल्यू निकल गई किसकी, y की। अब x की वैल्यू फाइंड करना है,
तो नाउ कोई भी इक्वेशन में रख सकते हैं, ये y की वैल्यू फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में, किसी भी इक्वेशन में रख देंगे तो वहां से x की वैल्यू फाइंड हो जाएगी। अपन थर्ड में रख देते हैं। नाउ इक्वेशन नंबर थर्ड में अपन यहाँ वैल्यू पुट करेंगे y की। तो थर्ड इक्वेशन क्या है, x इक्वल टू 14 माइनस वाई, यहाँ पे लिख देंगे पुटिंग अ वैल्यू y इक्वल टू 5, y इक्वल टू 5 पुट करेंगे तो ये हो गया x 14 माइनस क्या हो गया y, x इक्वल टू क्या हो गया 9। तो ये हमारे आंसर आ गए हैं, x की वैल्यू 9 और y की वैल्यू 5। हम हमारे आंसर को चेक भी कर सकते हैं कि हमारे जो आंसर लिख रहे हैं सही है गलत। तो x और y की वैल्यू पुट करने पे इक्वेशन सेटिस्फाई होना चाहिए। जैसे x की वैल्यू 9 रखी, y की वैल्यू 5 रखी, 9 प्लस 5 कितना हो गया 14 आ रहा है, इसका मतलब ये आंसर सही है। चाहो तो सेकंड में भी कर सकते हैं, यहाँ पे लिख देंगे x की वैल्यू 9 और y की वैल्यू 5, 9 माइनस 5 कर देंगे 4 आ जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार हम अपने आंसर को चेक भी कर सकते हैं। तो ये है आपकी सब्स्टिट्यूशन मेथड। अब देखते हैं सब्स्टिट्यूशन मेथड का एक और क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन सेकंड, आपको यहाँ पे दो लीनियर इक्वेशन दी है। क्या दी है, s माइनस टी इक्वल टू 3, ये इक्वेशन फर्स्ट दी है, और यहाँ पे दिया है s अपॉन 3 प्लस टी अपॉन 2 इक्वल टू 6, ये दूसरी इक्वेशन दी है। अब देखो ये तो लीनियर इक्वेशन है, ये अपॉन में है, तो चाहे तो अपन या तो, मैंने आपको सब्स्टिट्यूशन मेथड में क्या बताया कि कोई भी इक्वेशन से वैल्यू निकालना है। जैसे यहाँ पे दो वेरिएबल्स है s और t, s निकाल लो या t निकाल लो, सेकंड में पुट कर दो। हाँ, अब देखो ये इक्वेशन में या तो डायरेक्ट पुट कर सकते हैं या तो हम इसको इजी कर लेते हैं। पहले अपन इसको इजी कर लेते हैं। देखो इजी करने पे क्या हुआ, इनका एलसीएम लिया तो ये कितना आ गया 3 2 जा 6, देन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, ये कितना हो गया 2s और ये कितना हो गया 3t इक्वल 6 हो गया। देन फिर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ये क्या होगा 2s प्लस 3t इज इक्वल टू 36, ये इक्वेशन हो गई सेकेंड। ठीक है, ये फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड को हमने सॉल्व करके लीनियर इक्वेशन बना लिया। वैसे भी ये लीनियर इक्वेशन थी, हमने उसको थोड़ा इजी कर लिया। अब क्या करेंगे, नाउ फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से हम वैल्यू निकाल लेंगे। देखो s की वैल्यू बहुत इजीली निकल जाएगी, इसका ट्रांसफर कर देंगे तो s इक्वल टू क्या हो गया 3 प्लस t, प्लस क्यों आया, इसका ट्रांसफर कर दिया। ये इक्वेशन आपकी क्या हो गई, थर्ड हो गई। ठीक है, ये इक्वेशन आपकी थर्ड हो गई। अब क्या करेंगे, हम ये जो s की वैल्यू निकाली है इक्वेशन फर्स्ट से, उसको इक्वेशन सेकंड में पुट कर देंगे। हाँ, नाउ पुटिंग अ वैल्यू ऑफ s इन इक्वेशन सेकंड। अब सेकंड में पुट करेंगे तो क्या होगा, देखिए ये लिखा 2, s के प्लेस पे क्या लिख देंगे 3t, 3 प्लस t और क्या है 3s, सॉरी 3t इक्वल टू 36। ये s के प्लेस, ये 2 लिखा, s के प्लेस पे हमने वैल्यू लिख दी 3 प्लस t और ये क्या हो गया प्लस 3t इक्वल टू 36। अब इसका मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं, 3 2 जा 6 हो गया, ये 2t देन प्लस 3t इक्वल टू 36। अब क्या करेंगे, ये देखिए ये 6 का ट्रांसफर कर देंगे। हम क्या करेंगे, वेरिएबल्स को एक तरफ लेंगे और कांस्टेंट को दूसरी तरफ लेके चले जाएंगे। तो ये क्या हो गया 5t हो गया और ये क्या हो गया 36, 6 का ट्रांसफर कर देंगे 6 आ गया, देन 5t इक्वल टू हो गया 30, 36 में से 6 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे 30 आएगा, देन t इक्वल टू 30 अपॉन 5, t इक्वल टू इनको कैंसिल करेंगे 5 बन जा 5, 5 6 जा 30, तो t की जो वैल्यूज है वो क्या आ गई है t इक्वल टू 6। अब हमें s की वैल्यू फाइंड करना है, तो कोई भी इक्वेशन में या तो फर्स्ट में या तो सेकंड में या तो थर्ड में, किसी में भी आप पुट कर देंगे तो अपन लिखेंगे थर्ड इक्वेशन लेके चलेंगे। नाउ या फ्रॉम इक्वेशन थर्ड, इक्वेशन थर्ड क्या है, s
इक्वल टू 3 प्लस टी। इसमें हम क्या करेंगे, जो t की वैल्यू पुट कर देंगे 3, t की वैल्यू कितनी आई 6, तो s इक्वल टू कितना हो गया 9। ये वैल्यू आ गई है s और t की। अब हम इसको देख लें सेटिस्फाई हो रही क्या इक्वेशन। जैसे s की वैल्यू हमने क्या लिखी 9 और माइनस t की वैल्यू क्या लिखी अपन ने 6, तो 9 माइनस 6 3 आ रहा है, ये अपना 3 आ रहा है। तो अपने जो आंसर लिख ले हैं वो करेक्ट है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन क्या दिया है। यहाँ पे पॉइंट में दिया है 0.2x प्लस 0.3y इज इक्वल टू 1.3 इन इक्वेशन नंबर फर्स्ट एंड 0.4x प्लस 0.5y इक्वल टू 2.3 इक्वेशन नंबर सेकेंड। ठीक है, अब ये पॉइंट वाले क्वेश्चन है, चाहे तो अपन पहले इसको इजी कर लेते हैं। इजी कैसे करेंगे देखिए, जैसे आपको 0.2x दिया और 0.3y इज इक्वल टू 1.3। हम यहाँ से पॉइंट को हटा देते हैं, तो ये क्या हो गया, पॉइंट हटा नीचे 10 आ गया। यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो नीचे क्या आ गया 10 आ गया। यहाँ से पॉइंट हटाए नीचे कितना आ गया 10 आया। अब हम क्या करेंगे, पूरी इक्वेशन में 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 10 से 10 क्या हो गया कैंसिल, तो आपको क्या मिला 2x। देन यहाँ करेंगे तो 10 से 10 कैंसिल, तो क्या हो गया 3y। और यहाँ कैंसिल करेंगे 10 से 10 कैंसिल, तो क्या आ गया 13। ये इक्वेशन नंबर थर्ड हो गई। देन ऐसे ही हम यहाँ करेंगे, देखो यहाँ से पॉइंट हटाया नीचे 10 आया, यहाँ से पॉइंट हटाया नीचे 10 आया, यहाँ से पॉइंट हटाया नीचे 10 आया, और फिर 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारी जो इक्वेशन बनेगी वो क्या बनेगी 4x प्लस 5y इक्वल टू 23। ये इक्वेशन नंबर क्या हो गई फोर्थ। ठीक है, अब हम इन दोनों इक्वेशन को लेके चलेंगे और सॉल्व करेंगे। कैसे, नाउ फ्रॉम इक्वेशन थर्ड, इक्वेशन थर्ड लिया हमने, क्या लिया 2x प्लस 3y इक्वल टू 13। अब यहां से हम x की वैल्यू या y की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। हम x निकालते हैं, यहाँ से 2x हो गया, इसका ट्रांसफर करा 13 माइनस क्या होगा 3y। यहाँ से x की वैल्यू हम निकालेंगे तो 13 माइनस 3y अपॉन में क्या आ गया 2। ये x की वैल्यू लिख ली। चाहो तो इसको इक्वेशन दे दो, इक्वेशन नंबर 5। हम क्या करेंगे, अब ये जो x की वैल्यू हमने निकाली थर्ड इक्वेशन से, उसको फोर्थ में पुट कर देंगे। तो यहां पे लिखेंगे पुटिंग अ वैल्यू ऑफ x इन इक्वेशन फोर्थ में रखेंगे तो देखो क्या मिलेगा आपको। फोर्थ इक्वेशन ये है, 4 लिख दिया। x की वैल्यू क्या आई 13 माइनस 3y अपॉन में क्या आ गया 2 प्लस 5y इक्वल टू 20। अब इनको सॉल्व करते हैं, तो यहां देखिए ये 2 से ये 4 कैंसिल हो जाएगा, 2 टाइम जाएगा, 2 2 जा 4। अब इस 2 का अपन अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो 13 2 जा कितना होता है 26। 2 का 3 में मल्टीप्लाई करेंगे 6y प्लस 5y इक्वल टू 23। अब देखिए हम अब ये जो y वाली टर्म है उनको साथ में लेंगे और ये कांस्टेंट वाली टर्म है उनका ट्रांसफर कर देंगे। तो 6y में से 5y को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा आपको माइनस y इज इक्वल टू 23। ये इसका ट्रांसफर करेंगे तो माइनस 26 होगा। तो माइनस y इक्वल टू कितना आ गया -3। माइनस से माइनस कैंसिल, तो y की वैल्यू आपको क्या मिल गई 3। ये हो गया। अब y निकाल लिया हमने। अब दूसरा वेरिएबल निकालेंगे हम, x निकालेंगे। तो कोई भी इक्वेशन में रख दो, सेकंड और थर्ड फोर्थ फिफ्थ या फर्स्ट सेकंड जिसमें चाहो उसमें रख दो। हम इजीली जिससे निकालना है हम इक्वेशन फिफ्थ में रख देंगे। नाउ फ्रॉम इक्वेशन फिफ्थ, इक्वेशन फिफ्थ में रखेंगे तो ये हो गया x इज इक्वल टू 13 माइनस 3 इंटू y के प्लेस पे क्या लिख दिया 3 अपॉन में क्या आ गया 2। अब इनको सॉल्व करते हैं तो देखिए कितना होगा 13
3 3 जा 9 अपॉन 2, इसको करा तो ये आ गया 4 अपॉन 2। ये कैंसिल होने पे जो y की x की जो वैल्यू निकली वो आपकी क्या आ गई 2। ठीक है, चलिए एक रूट वाला क्वेश्चन देखते हैं। आपको दिया है टू √2x प्लस √3y इक्वल टू 0 एंड √3x माइनस √8y इक्वल टू 0। ये दो आपको लीनियर इक्वेशन दी है, इसे आपको सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करके x और y की वैल्यू फाइंड करना है। तो वैसे ही अपन प्रोसेस करेंगे, कोई भी इक्वेशन ले लेंगे। अपन इक्वेशन फर्स्ट लेते हैं। नाउ फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट लिए अपने √2x प्लस √3y इज इक्वल टू क्या हो गया 0। हम यहां से x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो ये क्या आएगा √2x और ये प्लस का था ट्रांसफर हो गया √3y हो गया। हमें x की वैल्यू चाहिए तो माइनस √3 अपॉन ये मल्टीप्लाई में था डिवाइड में चला गया √2y। ये इक्वेशन आपकी क्या हो गई थर्ड हो गई। अब जो वैल्यू अपन ने इक्वेशन फर्स्ट से निकाली है उसको सेकंड में आपको पुट करना है। तो पुटिंग अ वैल्यू ऑफ x इन इक्वेशन सेकंड। अब सेकंड में पुट करेंगे तो देखिए ये √3 एज इट इज लिखा, x के प्लेस पे हमने क्या लिख दिया माइनस √3 अपॉन √2 और ये क्या हो गया y माइनस 8√y इक्वल टू 0। यहां देखिए अब इसको अपन सॉल्व करते हैं तो ये हो गया माइनस √3 का √3 में मल्टीप्लाई करेंगे 3 अपॉन √2 हो गया और ये y माइनस 8√y इक्वल टू 0। सॉरी यहाँ पे √8y इक्वल टू 0। और क्या कर सकते हैं हम यहाँ पे, ये √2 आ रहा है, हाँ तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया एलसीएम ले लिया। एलसीएम लिया तो ये क्या आ गया √2 हो गया, इसके अपॉन में 1 लेके देन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन ये √3y हो गया और इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो गया 8 2 जा 16, क्या हो गया 16y इक्वल टू 0। ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन में डिनोमिनेटर का 0 हो गया तो ये हो गया √3y और माइनस 3y √16 का क्या होगा 4y इक्वल टू 0 हो गया। इन दोनों से करा तो माइनस 7y इक्वल टू 0, देन y इक्वल टू भी क्या आ जाएगा 0। ठीक है, y की वैल्यू भी क्या जाएगी 0। अगर नहीं समझ में आया तो -7 लिख देंगे तो y इक्वल टू क्या आ गया 0। ये y की वैल्यू निकल गई। हमें x की वैल्यू फाइंड करना है तो हम इसमें रखेंगे, जैसे ही हम y इक्वल टू 0 रखेंगे तो x की वैल्यू भी हमें क्या मिल जाएगी 0 मिल जाएगी। हाँ तो यहाँ पे नाउ फ्रॉम इक्वेशन थर्ड इक्वेशन में रखा हमने x इक्वल टू, हम यहाँ पे माइनस √3 अपॉन √2 इंटू y के प्लेस पे 0 लिखा तो x की वैल्यू भी हमें क्या मिल जाएगी 0 मिल जाएगी। तो हमारे जो x और y के जो आंसर आए हैं वो दोनों 0 0 आए। ठीक है, अगर इसमें लगते हैं सेटिस्फाई भी करता है, यहाँ 0 रखा ये टोटल 0 हो गया, यहाँ 0 रखा तो ये 0 हो गया, तो सेटिस्फाई भी हो रही है कंडीशन। ठीक है।